दोस्तों दुनिया की दो ऐसी तकनीक है जिसे देखकर आप भी कहोगे अरे भाई ये तकनीक तो हमारे इंडिया में भी होनी चाहिए। तो नंबर वन तकनीक ये है गाइस, जिसमें देख सकते हो आप, ये मशीन काफ़ी अच्छी तरह से बहुत बड़े बड़े झाड़ियों और घासों को चुटकियों में साफ़ कर देती है। जो हमारे इंडिया में घास को साफ़ करने में काफ़ी देरी होती है और छोटे छोटे मशीनों से काफ़ी समय लग जाता है, ये चुटकियों में इसको साफ़ कर देती है। नंबर टू, देख सकते हो गाइस, इस रोबोट के द्वारा ये जो धान की कटाई की जाती है और काफ़ी जल्दी और स्मूथ तरीके से काम को किया जाता है। तो वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करो।